नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल RX इन्फो पर। आज हम बात करेंगे ओपनड्रिल 25 सॉफ्ट गेल कैप्सूल्स के बारे में, जिसमें डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 25 mg होता है। यह दवा मुख्य रूप से एलर्जी के लक्षणों जैसे छींक आना, नाक बहना, आंखों में खुजली, गले में खराश और सामान्य सर्दी से होने वाली परेशानी को कम करने में उपयोग की जाती है। कुछ मामलों में डॉक्टर इसे सूखी खांसी या यात्रा के दौरान होने वाली उल्टी और चक्कर की समस्या के लिए भी सलाह दे सकते हैं। इस दवा को हमेशा डॉक्टर की सलाह या पैकेट पर दिए गए निर्देशों के अनुसार ही लें। निर्धारित मात्रा से अधिक दवा का सेवन न करें। यदि आप गर्भवती हैं, स्तनपान करा रही हैं या पहले से किसी अन्य बीमारी की दवा ले रहे हैं, तो इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। याद रखें, एंटीबायोटिक और एंटीहिस्टामिन दवाओं का स्वयं सेवन करना सुरक्षित नहीं होता। सही दवा और सही खुराक केवल डॉक्टर ही तय कर सकते हैं। यदि यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ऐसी ही दवाओं की सही और आसान जानकारी के लिए जुड़े रहिए। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। डिस्क्लेमर: यह वीडियो केवल शैक्षिक और सामान्य जानकारी के उद्देश्य से है। किसी भी दवा का उपयोग डॉक्टर या योग्य स्वास्थ्य विशेषज्ञ की सलाह के बिना न करें।